distant when you're home, always hanging by your phone. Do I? बताने वाला हूँ कि यामाहा शोरूम में जो एनर्जी मॉन्स्टर एनर्जी जो है उसके बारे में आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करता हूँ और उसके साथ आप देख लीजिए इसके बाइक के हाइलाइट्स आप देख लीजिए, मैं बता रहा हूँ। फर्स्ट तो आप देख लीजिए कि फ्रंट लुक जो है कि बहुत ही स्टाइलिश इसका फ्रंट लुक दिया गया है, जो कि मैं बता रहा हूँ। देख लीजिए इसमें आपको यहाँ पे मिल जाएगा मॉन्स्टर एनर्जी का यहाँ पे आपको स्टिकर मिल जाएगा और यहाँ पे इंटरनेशनल जो है कंपनी एनोस का भी यहाँ पे आपको स्पॉन्सर इसमें मिल जाएगा। और साइड में भी आपको यामाहा यहाँ पे स्टिकर्स मिल जाएंगे। यहाँ पे ग्राफिक्स देख लीजिए, बहुत ही स्टाइलिश ग्राफिक्स आपको यहाँ पे मिल जाएगा। यहाँ पे मॉन्स्टर एनर्जी का आपको यहाँ पे स्टिकर यहाँ पे मिल जाएगा, फुल्ली ब्लैक कलर में आपको इसमें देखने के लिए मिल जाएंगे। इसका नाम दिया गया है यामाहा R15 V3 MotoGP लिमिटेड एडिशन है। ये कंपनी ने रिसेंटली लॉन्च किया हुआ है, बस ये लिमिटेड ही एडिशन है। इसमें अगर ये मार्केटिंग चलेगा तो तब इसको कंपनी ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट में इसको मैन्युफैक्चर करके इसको भेजना शुरू कर देगा। अगर ये मार्केट में नहीं चला तो इसको बंद कर देंगे। ये जो मॉडल है ये मॉडल बंद भी कर सकते हैं। ये लिमिटेड एडिशन है। अगर आपको चाहिए तो मैं आपको लिंक दिया हूँ डिस्क्रिप्शन में, तो वहाँ पे जाके आप देख लीजिए कौन सा कंपनी है, मतलब कौन सा शोरूम में आपको परचेस करना है, तो उस शोरूम में जाके आप परचेस कर सकते हैं। तो नेक्स्ट मैं बता दूं, मैं इसका एक्स शोरूम जो प्राइस है बीदर का वीरभद्रेश्वर जो शोरूम है यामाहा शोरूम जो बीदर में है, तो उसमें एक्स शोरूम का प्राइस बता दूं तो 1,42,000 आपको एक्स शोरूम यहाँ पे मिल जाएगा। और इसका कर्व वेट जो है बहुत ही लाइट वेट ये बाइक है, तो 142 kg इसका बाइक का वेट हो गया है। और इसमें आपको इसका मॉडल मिल जाएगा, आपको जो मॉडल का जो कोड वर्ड है, कोड वर्ड का आपको B9E3 का इसका कोड वर्ड है, जो कि रिसेंटली लॉन्च हुआ है ये बाइक। हेड एंड फीचर्स में बता दूं इसमें कि जो भी हाईलाइटेड इसमें दिया गया है, इसमें डुअल चैनल ABS सिस्टम दिया गया है, जो कि नॉर्मल में इस सीसी का मतलब कि 155 सीसी कम सीसी बाइक में आपको डुअल चैनल ABS सिस्टम आपको दूसरे बाइक में देखने के लिए नहीं मिलेगा, जो कि R15 में देखने के लिए मिल रहा है आपको। तो सेकंड में वेरिएबल वैल्यू एक्शन VVA ट्रांसमिशन आपको इसमें देखने के लिए मिल जाएगा। यामाहा R15 मॉन्स्टर एनर्जी में आपको यहाँ पे स्लीपर क्लच मिल जाएगा, जो कि बहुत लोगों को पता नहीं है कि स्लीपर क्लच का काम क्या होता है करने का। तो स्लीपर क्लच जो है कि आप गियर सिस्टम जो यूज़ करेंगे तो आपको यहाँ पे बहुत ही स्मूथ आपको यहाँ पे गियर सिस्टम मिल जाएगा, गियर स्लिप आपको यहाँ पे मिल जाएगा, बहुत ही स्मूथ आपको यहाँ पे मिल जाएगा। इसमें आपको लिक्विड कूल इंजन मिल जाएगा, जो कि 155 सीसी का ये जो बाइक है इसमें आपको लिक्विड कूल इंजन मिल जाएगा। तो लुक्स की बात करूँगा तो मैं आपको फ्रंट वाला लुक देख लीजिए, वेरी शार्प एंड स्पोर्टी अग्रेसिव बाइक है ये फ्रंट में। रियर व्यू की मैं बात करूँगा तो वेरी सॉलिड एंड हार्ड एंडिंग आपको इसमें देखने के लिए मिल जाएगा। तो मैं इसकी इंजन के बारे में बात कर रहा हूँ तो लिक्विड कूल इसमें इंजन मिल जाएगा 155 सीसी इंजन के साथ इन 19.3 bhp एंड 10,000 rpm के साथ आएगा। ये 14.7 Nm न्यूटन मीटर आपको 8,500 rpm के साथ आएगा। फ्यूल इंजेक्शन भी इसमें मिल जाएंगे। 6 स्पीड गियर बॉक्स आपको इसमें देखने के लिए मिल जाएगा। पर लीटर माइलेज जो 40 या 45 के आसपास आपको दे रहा है। और स्टार्ट सिस्टम आपको ओनली सेल्फ स्टार्ट ही इसमें देखने के लिए मिल जाएगा। टॉप स्पीड की मैं बात करूंगा तो 140 किलोमीटर से या 150 के आसपास इसका टॉप स्पीड है। फ्रंट वाले में सस्पेंशंस की बात करूंगा तो फ्रंट में आपको देखने के लिए मिल जाए टेलीस्कोपिक फोर्क बोलकर आपको फ्रंट में मिल जाएगा। रियर की बात करूंगा तो रियर में आपको सिंगल सस्पेंशन मिल जाएगा, जो कि स्विंग आर्म लिंक्ड सस्पेंशन जो बोलेंगे हम लोग।
और मैं ब्रेकिंग सिस्टम की बात करूंगा तो आपको फ्रंट में मिल जाएगा हाइड्रोलिक सिंगल डिस्क मिल जाएगा। इसमें 282 mm का आपको डिस्क प्लेट मिल जाएगा देखने के लिए। रियर डिस्क की मैं बात करूंगा तो रियर डिस्क आपको इसमें मिल जाएगा हाइड्रोलिक सिंगल डिस्क, आपको 220 mm का आपको डिस्क प्लेट मिल जाएगा विद आपको डुअल चैनल ABS सिस्टम के साथ आपको इसमें देखने के लिए मिल रहा है R15 V3 में। फ्रंट वाला टायर की मैं बात करूंगा तो फ्रंट वाला टायर का साइज आपको बता दूं कि 100/80 17 इंचेस का आपको फ्रंट वाला व्हील मिल जाएगा। इसमें ट्यूबलेस टायर आपको इसमें मिल जाएंगे विद MRF टायर के साथ। तो दोस्तों रियर टायर की मैं बात करूंगा तो रियर टायर आपको इसमें मिल जाएगा 140/70 17 इंचेस का आपको रियर टायर मिल जाएगा विद डुअल ट्यूबलेस टायर के साथ आपको इसमें मिल जाएंगे विद ब्लैक कलर ऑलाइज के साथ। यहाँ पे टायर हैगर भी देखने के लिए मिल जाएगा। तो अभी मैं फ्रंट वाला जो हेडलैम्प की बात करूंगा तो फ्रंट वाला हेडलैम्प आप देख लीजिए, बहुत ही शॉर्ट टाइप का आपको हेडलैम्प मिल जाएगा, जो कि इसमें आपको डुअल LED लैंप्स आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है। और यहाँ पे आपको इंडिकेटर की बात करूंगा तो आपको नॉर्मल बल्ब ही इसमें मिल जाएगा, जो कि 12 वोल्टेज का आपको बल्ब है, जो कि इसमें कोई LED ऐड नहीं किया है। टेल लैंप की बात करूंगा तो मैं टेल लैंप आप देख लीजिए फुल्ली LED आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा, जो कि नाइट का विजन बहुत ही बढ़िया है इसका। तो दोस्तों लास्ट वन बता दूं मैं इसके डायमेंशंस के बारे में। तो ओवरऑल हाइट आपको इसको 1135 mm का आपको इसमें मिल जाएगा। सीट हाइट की बात करूंगा तो 815 mm आपको इसमें देखने के लिए मिल जाएगा। ग्राउंड क्लियरेंस की बात करूंगा तो 170 mm इसमें ग्राउंड क्लियरेंस है, जो कि बहुत ही ज़्यादा है। आप ऑफ रोडिंग में भी बहुत ही ज़्यादा अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। और अगर आप इस बाइक को परचेस करना चाहते हैं तो अगर आप बीदर में बता दूं मैं, इसमें आपको 5 सर्विस अवेलेबल मिल जाएगा, फाइनेंस सर्विस आपको यहाँ पे अवेलेबल मिल जाएगा, 5 ईयर्स इंजन वारंटी इसमें मिल जाएंगे, मिनिमम डॉक्यूमेंट्स फॉर फाइनेंस सर्विस आपको इसमें मिल जाएगा। तो लास्ट में बताना चाहूँगा, अगर आप विजिट करना चाहते हैं तो श्री वीरभद्रेश्वरा मोटर्स को आप विजिट करना चाहते हैं तो यामाहा शोरूम बीदर में जो है तो आप विज़िट कर सकते हैं। मैं डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है, तो वहाँ पे आप देख लीजिए, एड्रेस और कॉन्टैक्ट नंबर भी मैंने दिया हुआ है, तो वहाँ पे जाके आप विज़िट कर सकते हैं। तो लास्ट में बता दूँ तो थैंक यू फॉर श्री वीरभद्रेश्वरा मोटर्स, इन्होंने मुझे वीडियो बनाने के लिए बाइक दिया है। तो इस वीडियो को मैं यहीं पे एंड करना चाहता हूँ। तो राम राम।